बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेबे पुणी आसुची डबल लघुचाप 14 और 19 तारिख में हेबा संभावना सेपटे खसुची पारद राज्य में बढ़ शीत जानिबा संपूर्ण डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांगसाथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचंदे पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाते तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करा सहित पाखर आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतांतो तेबे आसुची डबल लघुचाप गोटे लो प्रेशर 14 तारिख में अन्यटी 19 तारिख में हेबा संभावना रही एने पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग बात्या मंथा प्रभाव में बर्तमान पूर्व केन्द्र और तत्सलग्न उत्तर पूर्व बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सक्रिय रही यह आसंता 12 तारिख में दक्षिण पूर्व बंगोपसागर पहुंचब सेपटे तांडव रचुछि टाइफोन कालामेगेर जहाँ फिलिपाइन्स को प्रभावित करिवो तार अवशिष्टांश बंगोपसागर अंडमान सागर अंचल को अग्रसर हेबो एही दुई घूर्णिबलय 12 तारिख में दक्षिण पूर्व और तत्सलग्न पूर्व केन्द्र बंगोपसागर लीन हेबे जहाँ प्रभाव में 14 तारिख में दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होगा संभावना रही तेज लघुचाप प्रभाव में राज्य में वर्षा हेब कि नहीं ताहा बर्तमान जनापड़ी ना जहाँकि आसंता 12 तारिख पर ताहा स्पष्ट हेब बोली कहिछि पाणीपाग विभाग अन्यपटे 19 तारिख आड़क आउ एक लघुचाप संभावना रही घूर्णिबलय प्रभाव में दक्षिण अंडमान में लो प्रेसर नहीं पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग तेज यह लघुचाप उपर नजर रही सेपटे राज्य को फेरुछि शीत 14 तारिख रु 20 तारिख मध्य राज्य में शीतर लहरी अनुभूत हेब तेबे पारद होउछि तळमुहा 2 दिन पर बढ़िबो शीत थरिबो सारा ओडिशा ए राज्य में धीरे धीरे पारद तळमुहा होउथिबा बेले शीत अनुभूत हेबारे लागिछि आउ 2 दिन पर शीत आहुरी बढ़ी जिवो आगामी 48 घंटा मध्य तापमात्रा 2 रु 3 डिग्री कमिवा सहित अधिक शीत अनुभूत हेबो बोली आज आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र निर्देशिका डॉक्टर मनोरमा महांती कहिसंते राज्यर अभ्यंतरीण और पहाड़िया अंचल में शीतर मात्रा बढ़िबा आरंभ होइछे उत्तरा वायु सहित वायुमंडल में जलीय बाष्पर परिमाण ह्रास जोगु आसंता 9 तारिख बेलू पहाड़िया अंचल किछि स्थान में तापमात्रा 10 डिग्री पर्यंत खसीपे भुवनेश्वर और कटक सहर में आगामी 72 घंटे 16 डिग्री पर्यंत पारद खसवा संभावना रही तेज पूर्व वर्ष अपेक्षा चलित नवेम्बर स्वल्प शीत अनुभूत हेब तेज गतकाली उपकूल और उत्तर ओडिशा रे तापमात्रा स्वाभाविक रही बेले दक्षिण ओडिशा रे स्वाभाविक 3 रु 4 डिग्री अधिक रही बरगड़ा खेमुंडे सर्वाधिक तापमात्रा 35 डिग्री रही बेले फुलबाणी में सर्वनिम्न तापमात्रा 15 डिग्री रही सेपरी अभ्यंतरीण ओडिशा रे जहाँकि सुंदरगढ़ और कलाहांडी जिले में गोटे कि 2टी स्थान में हल्कार मध्यम धरणर कुहुड़ी पड़ी अन्यपटे दक्षिण ओडिशार किछि स्थान में आसंता 24 घंटे हल्कार मध्यम धरण वर्षा होवार संभावना रही विभाग पक्षर सूचना दी जाइए आउ सेपटे फिलिपाइन्स रे कालामेघीर तांडव फिलिपाइन्स को छारखार कला घूर्णिझड़ 241 जनक मृत्यु देश में जरूरीकालीन परिस्थिति घोषणा फिलिपाइन्स रे कालामेघीर तांडव में 241 जनक मृत्यु होता देखा मिली देशव्यापी जरूरीकालीन परिस्थिति घोषणा कर दक्षिण पूर्व एसीय देश फिलिपाइन्स रे सामुद्रिक झड़ कालामेघीर प्रलयंकारी तांडव रही तेबे भयंकर झड़ और प्रबल वर्षा जनित बन्या तथा भूस्खलन में बर्तमान सुधा 241 रु अधिक जनक मृत्यु होता सरकारी सूत्रु खबर मिली देशर अधिकांश अंचल में व्यापक क्षयक्षति होइथिबारु सरकार जातीय जरूरीकालीन परिस्थिति घोषणा करथिबा देखिया को मिली।